हेलो दोस्तों, दोपहर के 1 बज चुके हैं और मैं दिखाता हूँ आपको काम कितना हुआ है। एक तो मेरे भाई ये बेस भरा गया है, बेस कॉलम 2 कट्टे की रोड़ी लगी है इसमें। और एक बेस ये भरा गया मेरे भाई, 2 कट्टे की रोड़ी यहाँ में लगी है। मैं 8 बजे से 1 बज चुके हैं और 2 बेस भरे गए हैं। 2-2 कट्टा की रोड़ी लगी है, देख रहे हो। बाईवेटर लगा के कतई सेट है। आप लोग भी अपने बेस में जब रोड़ी भरें कॉलम के बेस में तो बाईवेटर लगाएं और ढंग से लगाएं मेरे भाई। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है आप लोगों को तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और अपने आशीर्वाद प्यार बना के रखें।